Hello, class 10 chemistry. Today we are going to study about the metals and non-metals, right? Definition. Metals never occur in earth crust freely. It is always associated in the form of the ores. वो like mud, rocky materials, sand, clay, उसके साथ में mix का साथ मिलता है. And we have to take to industries for extraction of metals. ठीक है? So metals occurring in nature but not in the free state, right? They are always associated with contaminated क्या चीज में contaminated mud sand के साथ उसको बोलते हैं हम लोग ओर्स बोलते हैं, ठीक है. एंड दे हैव का वेरी इंपॉर्टेंट वो लोग का एक टेंडेंसी होता है लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मींस दे आर द डोनर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन एक्वस सॉल्यूशन. और किस में कन्वर्टेड होता है? मेटेलिक कैटायंस में होता है. एंड दिस फेनोमेनन इज नोन एज ऑक्सीडेशन. अब यहाँ पर देखो ये आपका जनरल कन्वेंशन में एम जीरो ऑक्सीडेशन मतलब आपका मेटल आपका फ्री स्टेट में कितना होता है? ऑक्सीडेशन नंबर जीरो. और ये सपोज अगर मोनोकैटायंस में बनेगा तो ये आपका एक ही इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, वो बनेगा मोनोकैटायंस. मींस देखो 0 to +1 होता है. ये ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ना तो those type of reaction are called oxidation. And this is the best example of a sodium. Now when you say the two electron lose by a metals, दो इलेक्ट्रॉन अगर लूज करता है तो क्या बनाएगा? डाइकेटॉन. ये आपका मैग्नीशियम, कैल्शियम, कैल्शियम, बेरिलियम, देन स्ट्रोंशियम, ये सब का वैलेंसी 2 होता है. मींस टू इलेक्ट्रॉन इन एक्वस सॉल्यूशन वो लूज करेंगे, क्या बनाएगा? आपका डाइकेटॉन्स बनाएगा. मतलब मैग्नीशियम डाइकेटॉन्स. Let's about the losing of three electrons in aqueous solution by metal. Let's take the example of aluminium. Aluminium कितना lose कर सकता है? 3 electrons in solution because they have a valency of 3. तो 3 उसका कैपेसिटी है losing of electrons and converted to trications. तो आप देखो 0 2 + 3 क्या हो रहा है? बढ़ रहा है ना. 0 to +3 means increasing, that is oxidation. तो यहाँ पर देखो 0 to 1 oxidation, 0 to 2 oxidation, 0 to 3 oxidation. And these are the example. सोडियम क्या बनाएगा? आपका वैलेंसी 1 है, मोनोकैटायन बनाएगा, लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन 1 इलेक्ट्रॉन. मैग्नीशियम कितना बनाएगा? वैलेंसी ऑफ 2 है, 2 ही इलेक्ट्रॉन वो लूज करके क्या बनाएगा? आपका डाइकेटॉन बनेगा. एल्यूमिनियम कितना लूज कर सकता? 3 इलेक्ट्रॉन बिकॉज दे हैव द वैलेंसी ऑफ 3. आई होप यू गॉट इट टू द पॉइंट. एंड दिस phenomenon of losing the electrons in aqueous solution and increasing their oxidation number for 0 to plus में जाएगा तो वो ऑक्सीडेशन रिएक्शन केमिस्ट्री में कहता है उसे. Okay, then subscribe my channel and like my channel as you ever and circulate with your friends. Thank you.